अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, गाड़ी हमारे पास मौजूद है। आज इसका फॉल्ट क्लियर करेंगे होंडा सिटी और मिस फायर का इशू है इंजन का। तो ये इसको थोड़ा बहुत मैंने डायग्नोज किया। इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिकल मिसिंग तो नज़र नहीं आया मुझे, लेकिन मैकेनिकल इशू है। और उसके लिए जो है स्पार्क प्लग खोल के इंजन कंप्रेशन को चेक करेंगे ज़रूर। तो ये आप देख सकते हैं, तरतीब वार जो है कंप्रेशन टेस्टर के ज़रिए ये मिल जाता है मार्केट में, और इसी से मैकेनिकल मिसिंग का पता चलेगा हमें कौन से सिलेंडर में मसला आ रहा है मिस फायर का। और इलेक्ट्रिकल मिस फायर ये है नहीं, मैकेनिकल इशू आ रहा है। तो आप देख सकते हैं सिलेंडर नंबर 1 का जो है प्रेशर बहुत ही बाकी 3 सिलेंडर के मुकाबले में बहुत ही कम है, तभी जो है मिस फायर का इशू आ रहा है। और इसके वाल लीक हैं, हेड के जो वाल होते हैं इनटेक और एग्जॉस्ट वगैरह, उसी से ये एक मैकेनिकल मिसिंग का इशू पैदा होता है। तो इसको डायग्नोज करने के लिए इलेक्ट्रिकल का तो आपको पता ही है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के साथ उसका एक्सेसरीज़ के साथ